यहाँ पे गर्मियों में 6 महीने भैंस रहते लोगों के दूधातोली फॉरेस्ट में, तो इसको जानते हैं रुइना के नाम से। तो यहाँ पे मात्र 2 खरक हैं, तो 2 जनों के यहाँ पे भैंस रहते हैं। तो ये है रुइना, रुइना यहाँ का नाम है। तो यहाँ पे गर्मियों में भी ये भैंस आ जाएंगे लोगों के।